नमस्कार, प्रणाम। मैं सोनू शर्मा नित्या इलेक्ट्रॉनिक्स में आप सभी स्वागत करता हूं। दोस्तों देख सकते हैं मेरे पास जो है एक ईयरबड्स रिपेयर करने के लिए आ चुका है। तो इसको इस वीडियो में रिपेयर करना सीखेंगे और इसमें क्या क्या प्रॉब्लम है उसको कैसे सॉल्व करते हैं और इसमें किस तरीके से इसमें प्रॉब्लम है और क्या क्या चीज़ें इसमें जो है उसको सही करने के लिए करना पड़ेगा। तो चलिए दोस्तों, ये वीडियो देखने के बाद जो है आप जो है अच्छे से अपने ही घर पे अपना जो ईयरबड्स रहता है वो आराम से रिपेयर कर पाएंगे वीडियो देखने के बाद। तो वीडियो के साथ बने रहिए और मेरे चैनल पे अगर नए हैं तो कृपया पे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन घंटी पे क्लिक कर लीजिए ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आता रहे, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए ही ऐसे कुछ अच्छे अच्छे वीडियो डालता रहता हूँ ताकि आप लोगों को नॉलेज मिले, कुछ सीख पाए। चलिए दोस्तों, वीडियो को चालू कर लेते हैं। देखिए अभी इसमें जो है लाइट आ रही है, ठीक है। लाइट तो आ रही है मगर इसका जो ईयरबड्स है वो काम नहीं कर इसमें से कोई आवाज़ नहीं आ रहा है। और सबसे बड़ी चीज़ बता दूँ, यहाँ पे जो है ये मैं मोबाइल में जो है इसको सर्च कर रहा हूँ तो फिर सर्च भी नहीं ले रहा है, ठीक है। मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पे मैं सर्च कर रहा था, मैं सर एक बार आपको बता देता हूँ। देखिए यहाँ पे मैं सर्च कर रहा हूँ, यहाँ पे देखिए ऑन है, लेकिन सर्च करने के बाद जो है ये आ नहीं रहा इधर, ठीक है। ये सर्च कर रहा हूँ मैं लेकिन ये आ नहीं रहा है, ठीक है। देखिए चालू है यहाँ पे, लेकिन ये जो है अभी सर्च भी नहीं ले रहा है बहुत टाइम। देखिए नो डिवाइस फाउंड लिख रहा है। तो आइए इसको देखते हैं कि इसमें क्या प्रॉब्लम है, उसको कैसे सही करेंगे। चलिए पहले सबसे पहले क्या करेंगे, ये जो हमारा दोनों ऊपर से जो बड्स है ये वाले जो कान में लगाते हैं, तो इसको हम क्या करेंगे, इसको पहले देखेंगे कि चार्ज है या नहीं है, आखिर इसमें क्या प्रॉब्लम है, ठीक है। तो चलिए, तो ये वाला जो है इसको हम रखते हैं साइड में, क्योंकि यहाँ से हमारा कोई प्रॉब्लम नहीं दिख रहा है क्योंकि ये सब चालू है। अगर चार्ज नहीं होगा तो हम यहाँ से इसको चेक कर लेंगे, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले मैं इस एक को खोल लेता हूँ। देखिए इस तरीके से हमने इसको खोल लिया, ठीक है। और इसकी जो बैटरी हम यहाँ से बाहर निकाल लेते हैं। ये बैटरी है इसकी, इसको हम बाहर निकाल लिए हैं, ठीक है। और ये हमारी बैटरी की जो है ये हमारे रेड और येलो वाली जो दो पॉइंट है यहाँ पे, ठीक है। तो मैं आपको नज़दीक से दिखाता हूँ, शायद आपको अच्छा दिखे, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि ये जो ऊपर से ही हम इसको यहाँ से, देखिए मैं इसको निकाल लेता हूँ। ये इस यहाँ पे जो लगा हुआ है, देखिए ये जो यहाँ पे इस तरीके से लगा हुआ है। देखिए मैं अभी इसको हम यहाँ पे जो है वोल्टेज को चेक करेंगे कि ये जो हमारा ईयरबड्स है वो चालू हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो ये वोल्टेज को चेक करेंगे तो पता चल जाएगा। तो हम मल्टीमीटर को देखिए, तो देखिए 1.1 वोल्ट दिखा रहा है यहाँ पे, 1 वोल्ट। और ये जो बैटरी आपको यहाँ पे दिखाई रहे, मैं आपको दिखा देता हूँ, 3.7 वोल्ट 40 mAh की बैटरी है, ठीक है। इसमें चार्जिंग कम दिखा रहा है बट ये चार्ज है, मतलब इसमें चार्ज है लेकिन चार्जिंग कम दिखा रहा है, ठीक है। तो अभी हम क्या करेंगे, इसको रख लेते हैं साइड में, ठीक है। और इसको भी हम खोल लेते हैं। इसको बैटरी को भी निकालेंगे और इससे भी हम लोग इसमें वोल्टेज को चेक करेंगे। देखिए कुछ इस तरीके से हम इसका ऊपर का प्लास्टिक निकालेंगे। देखिए और इसका भी वोल्टेज चेक कर लेते हैं। तो यहाँ देखिए ये भी 1.2 वोल्ट के समथिंग। देखिए ये जो बड़ा वाला है इसको हम खोल लेंगे और इसको दोस्तों हम देखेंगे कि इसका जो आउटपुट है, जो इसमें चार्ज करता है, तो इसको हम देखेंगे, ठीक है। तो मैं इसको ऐसे डाल के एक बार ऊपर से ही चेक कर लेता हूँ कि शायद चार्जिंग ले रहा है कि नहीं ले रहा है, वो भी पता चल जाएगा अपने को। तो चलिए अभी जो है मैं इसे देखता हूँ
क्लियर तो नहीं पता चलेगा, लेकिन मैं ऐसा एक बार चेक कर लेता हूँ। तो इसमें लगाने के बाद जो है ये पूरा का पूरा जो है इसका पावर मतलब शॉर्ट हो जा रहा है, ऐसा लग रहा है मेरे को। तो आइए इसको पहले खोल लेते हैं। इसको खोलने के लिए हम यहाँ से देखिए गैप है, तो इसको ऐसे करेंगे, इसको साइड कर लेते हैं डब्बे को। और ये जो है लाइट यहाँ पे जल रही है, सब कुछ हमारा ओके है। और इसका आउटपुट को हम चेक कर लेते हैं। तो देखिए हम इसका आउटपुट ये 2 पॉइंट है, तो इसमें मैं देख लेता हूँ। तो यहाँ पे देखिए 5.2 वोल्ट दिखा रहा है। 5.2 वोल्ट यहाँ पे देख लेते हैं, दिखा रहा है। मतलब ये हमारा जो है आउटपुट सही है, यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन चार्ज क्यों नहीं हो रहा है वो देख लेते हैं। तो अभी जो है इसका बैटरी जो है, इसके बैटरी को थोड़ा हम चार्ज करेंगे। और वो चार्ज देखिए मैं कैसे करता हूँ। तो ये बैटरी जो है मैं इसको 5 वोल्ट, देखिए यहाँ से मैंने 5 वोल्ट ये ले लिया है, ठीक है। उसको चेक कर लेते हैं 5 वोल्ट इनपुट आ रहा है कि नहीं इसमें। देखिए ये जो है यहाँ से हम 5 वोल्ट यहाँ से ले लेंगे। देखिए इसमें 5 वोल्ट आ रहा है, ठीक है। और हम इसमें टच करके रखेंगे, ठीक है। तो ये जो इधर वाला है हमारा प्लस का है, उधर वाला माइनस का है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए कहीं भी लिखा नहीं है, तो ये आपको बहुत ही ध्यान से काम करना है। तो ये जो है यहाँ पे ये हमारा प्लस है, तो यहाँ पे मार्किंग करेंगे। तो ये जो है मार्किंग हम यहाँ पे ऐसे कर देते हैं, ताकि पता चले कि ये प्लस का है। और इस बैटरी को देखिए यहाँ पे 5 वोल्ट जो आ रहा है, हम इसमें टच करेंगे। तो हम ये वाले यहाँ पे रखेंगे और इसको यहाँ पे इस तरीके से, और थोड़ी देर बाद हम इसको निकालेंगे। तो चलिए ये हो चुका है। और बैटरी जो है बहुत ही ध्यान से करें ऐसे, नहीं तो बैटरी फट भी सकती है। तो देखिए यहाँ पे मैंने प्लस में टच किया और ये माइनस है, सॉरी ये प्लस है और ये माइनस है। तो यहाँ पे देखिए 3.4 वोल्ट यहाँ पे दिखा रहा है। प्रॉपर देख लेते हैं। 3.5 वोल्ट अभी आ चुका है, ठीक है। तो हम अभी क्या करेंगे कि इसमें जो है सोल्डर करेंगे इसको, जो हमारा वायर निकला हुआ है, ठीक है। बैटरी पूरी हीट हो चुकी है क्योंकि डायरेक्ट वोल्ट इसमें आ रहा था। देखिए इस तरीके से। और यहाँ पे भी हम थोड़ा सा इसके जो इनपुट है पॉइंट, जिसमें चार्जिंग का इनपुट आता है, उसमें भी चेक करें। तो यहाँ पे देखिए कोई शॉर्टिंग नहीं दिखा रहा है, ठीक है। और इसको हम इसके अंदर डालेंगे। तो यहाँ देखिए लाइट तो जल रही है, और इसके अंदर डाल के देख लेते हैं। तो चलिए अभी जो है यहाँ पे लाइट जल रही है और ये बंद हो चुकी है। और ये देखिए मैं इसमें सर्च करके देख लेता हूँ। देखिए अभी ये चालू हो चुका है, और ठीक है। और इसको ऑन करेंगे। कनेक्ट हो चुका है। और कनेक्ट होने के बाद अभी हम इसमें सॉन्ग चला के देख लेते हैं, प्ले करके। मेरे पास एक सॉन्ग है तो प्ले करते हैं। इसमें आवाज़ भी आ रहा है, तो इसमें आवाज़ भी आ रहा है, मैं आपको सुनाता हूँ।
देखिए लाइट भी जलने लगा अभी। तो दोस्तों इसमें इस स्पीकर में जो है मतलब इस ईयरबड्स में जो है हमारा ये बैटरी का ही इशू है, इसीलिए इस तरीके से प्रॉब्लम क्रिएट हो रहा है। ठीक है तो अभी देखिए मैं चार्ज में लगाया तो ये कंप्लीट वो जो है काम करने लगा। और देखिए यहाँ पे भी ये कनेक्ट कर रहा है। देखिए मैं इसको यहाँ पे लगाता हूँ, देखिए यहाँ पे लाइट जल रही है यानी चार्जिंग ले रहा है। ठीक है, ये बता रहा है कि चार्जिंग ले रहा है। देखिए अभी बंद हो चुका है। देखिए इस तरीके से रहेगा तो चार्जिंग लेता रहेगा, चार्जिंग ले रहा है वो बता रहा है। ठीक है, और इसका भी देखिए ऐसे चेंज करेंगे तो ये भी सही है, मतलब इसका बैटरी का इशू है। तो दोस्तों अभी जो है हमारा ईयरबड्स का प्रॉब्लम पता चल गया है और एक हमारा चालू भी हो चुका है। और दूसरे वाले को चालू करने के लिए सेम हमको ऐसे प्रोसेस करना होगा, ये भी चालू हो जाएगा। तो दोस्तों आपने देख लिया कि इस ईयरबड्स में जो है बैटरी का इशू था। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और दोस्तों नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन घंटी पे क्लिक जरूर करें। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।